फ्रेंड्स नमस्कार मु नरेश आप नरेश कुमार ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। तो आज वीडियो गोटे अनबॉक्सिंग वीडियो। तो ये वीडियो कौन बाबद आपको कहीदे पेटीएम मगेली गोटे फैन 3टा ब्लेड वाला फैन 400 mm तो यह मत 1990 टंका किना पड़ा। तो 397 टंका कैशबैक मिलला। तो आप हिसाब कर देखिए के टंका पड़ा तार किना। तो आसत बर्तमान आपको अनबॉक्सिंग करके देखला। बता बड़ अच्छी क्वालिटी बहुत भल अच्छे। बर्तमान साइड करवा बहुत बड़ पैकिंग खोलने देरी होगी। ये बहुत हाई स्पीड फैन कवर एमती आप देखिए टेबुल फैन स्विच 40 cm 400 mm उषार उषा बाबद आपको किसी कह आवश्यक नहीं जानते उषा कंपानी गोटे नामी दामी कंपानी। तो 2 वर्ष वारंटी रोचे। तो साइड में मतलब लिखा 2000 टका प्राइस रही। तो मगेली आपको बहुत दूर आपको हरियाणा फरीदाबाद आसी फैन। तो हरियाणा फरीदाबाद आसी तो पेटीएम द्वारा मगेली। सेटिंग करके वीडियो को टिके समय पर आपको सेटिंग करेंगे। ये रहेगा पत्थर ये रहेगा बेस वारंटी कार्ड आप देखते 2 वर्ष 2 इयर्स वारंटी कार्ड ता सागर किसी केमती कनेक्ट करेंगे कौन करेंगे तार मानुआल टाक किसी रही। तो उषारा लोगो रही तार फैन नंबर
मॉडल नंबर सब किसी रही। ठीक अच्छे तो फैन हवा बहुत बढ़िया अच्छी बहुत भल फैन आप मगाइवाई चाहते आप आमाजन मुझे लिंक देदेवी से लिंक रू देखिए आप किन एक्सप्लोर अच्छी बाय बाय।